Welcome back to the series of UGC NET in Commerce and Management. I, Assistant Professor Bhupinder Kaur, welcome you to all. So now we are going to learn about the marketing mix. So today's topic is marketing mix because that is the common topic that the most frequent questions or the most expected questions come from this topic from the marketing mix. So here we are. Now the first one is the origin of marketing mix, because in various paper or in our subject we learn about the what is marketing mix, about the four P's, but we never learned about the origin. So the most frequent questions that comes in the UGC NET paper that is related to the origin of marketing mix means the person associated with the marketing mix. So the first one is the person who developed this word. So the question may come in the paper like that: the marketing mix term is coined by which person? So here is the person. In 1964, Neil H. Borden. Yes, Neil H. Borden is the person who developed this word, the marketing mix. So if they are going to ask you about the person who developed this term, so the answer will be Neil Borden. But if they are going to ask you about the tell me the name of person who popular this word, so popular the word is popular by the James Colleton. So James Colleton also described that the marketing mix, that marketing manager, as the mixer of ingredient, means that person who is marketing manager is the ingredient, is the mixture of ingredient, means he has all knowledge about the product, about the price, about the quality, about the promotion. So he can use the appropriate techniques to provide the best to the consumers. He can use the best among these, and he can mix in better way, like what should be the product, how should be promoted, where should be promoted, what should be the price. तो अगर आपसे कोई ये क्वेश्चन पूछे कि भाई वर्ड इन्होंने किया था, तो वर्ड इन्होंने किया था, और अगर पॉपुलैरिटी की बात की जाए तो इनकी बात की जाएगी. अब करते हैं, क्योंकि मार्केटिंग मिक्स में जो हम वर्ड करते हैं फोर पीज, तो अगर आपसे ये पूछा जाए कि मार्केटिंग मिक्स के जो फोर पीज हैं वो किन्होंने दिए, तो वो किन्होंने दिए, डॉक्टर जेरोम मैककार्थी ने. तो फोर पीस की बात करते हैं तो नाम आएगा मैककार्थी. अगर मार्केटिंग मिक्स की बात की जाती है तो दो पर्सन की बात आती है, नील एच बॉर्डन एंड ऑल्सो जेम्स कोलिटन. सो हियर इज द ओरिजिन ऑफ मार्केटिंग मिक्स. नाउ वी आर गोइंग टू लर्न अबाउट द व्हाट इज मार्केटिंग मिक्स. सो मार्केटिंग मिक्स इज बेसिकली अ टेक्निक. It is a strategy that is developed or used by the marketer to provide the best to the consumers. For example, as McCarthy explained marketing mix on the basis of four P's. That four P's are product, price, place, promotion. So here we use the as we use this word, that marketing or the marketer used is as a technique. So here is the technique. For example, the product provided by the company is based on the problem of a consumer. So the product might be the solution of the problem. For example, example lete hain. Now the trend is the most of the women are working. They have less time. They have less time for the household items or household activities or for the kitchen activities. So they require that kind of equipment that saves their time. So this is the problem, that they require the product that saves the time. So the solution would be the product that company provide, that kind of product that saves their time. So these terms might be, the product must be the solution of the problem of a consumer. So जैसे हमने बात की
कि जो प्रोडक्ट होगा वो क्या होगा, वो सॉल्यूशन होगा कंज्यूमर की प्रॉब्लम का। अगर कोई भी कंपनी, अगर मार्केटर में अगर किसी भी कंपनी को सक्सेसफुल रहना है तो वो चाहेंगे हम ऐसा कौन सा प्रोडक्ट मार्केट में बनाएं कि हमारे कंज्यूमर्स क्या कर सके, उसे सेटिस्फाई हो। तो वो ये सोचते हैं यस, कंज्यूमर जिस टाइप की प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं उस प्रॉब्लम का ही सॉल्यूशन हम प्रोवाइड करेंगे तो वो सेटिस्फाइड है। एग्जाम्पल एक और लेते हैं, like nowadays or before these days, you know, the girls and boys both are conscious about their beauty, about their color and whatever. So different types of marketing firms like the cosmetic companies, they made the cream. For example, example लेते हैं Fair and Lovely company, sorry Fair and Lovely cream. तो Fair and Lovely ने क्रीम बनाई कि जिन लोगों को अपनी जो स्किन थी उसको फेयर करना था उसको ले उन्होंने Fair and Lovely क्रीम बनाई। आफ्टर सम टाइम दे ऑल्सो रिकॉग्नाइज दैट जो कंज्यूमर है, हमारे कस्टमर है, वो क्या कर रहे हैं कि हमें अब केमिकल प्रोडक्ट्स नहीं चाहिए, हमें प्योर आयुर्वेदिक प्रोडक्ट्स चाहिए। तो उन्होंने Fair and Lovely क्रीम भी क्या की है, आयुर्वेदिक में निकाली। फिर ऐसा टाइम आया कि कंज्यूमर्स प्रॉब्लम फेस करने लगे कि सीजन वाइज उनकी स्किन की जो जरूरत है वो बदल जाती है। तो Fair and Lovely ने क्या किया कि यस, विंटर के हिसाब से भी क्रीम निकाली और किसके समर के भी हिसाब से क्रीम निकाली, ताकि हर एक सीजन में हर एक टाइप के कस्टमर को वो क्या कर सके, टारगेट कर सके। अगेन अर्लियर द क्रीम्स आर मोस्टली एसोसिएटेड विद द गर्ल्स और फीमेल्स। जैसे पहले जो होता था कॉस्मेटिक प्रोडक्ट सिर्फ लड़कियों के लिए या औरतों के लिए ही एसोसिएट किए जाते थे, मगर जैसे हमने कहा ट्रेंड क्या हुआ, चेंज हो गया। जो बॉयज हैं या जेंट्स हैं वो भी क्या है, आजकल कॉन्शियस है अपनी लुक को लेके। तो फिर Fair and Lovely ने क्या किया, Fair and Lovely फॉर दी मेंस निकाली, ठीक है, कि जो बॉयज हैं वो भी क्या लगा सकते हैं, Fair and Lovely लगा सकते हैं। सो दे आर चूजिंग दी सॉल्यूशन, they are providing you the solution in the form of product, that is why here the product is equal to the solution. The next component of marketing mix is price. Price means it means that what amount we are going to pay for it and what value the person is going to receive it. Okay, so the price must also equals to the value. Okay, so next one is place. Place means accessibility. It means that location or that place where consumer can easily, conveniently buy those products. अगर हम अपने कंज्यूमर के अकॉर्डिंग, सपोज करो मैंने अपने कंज्यूमर के अकॉर्डिंग जो वो चाहता था वैसा ही प्रोडक्ट बना दिया, ठीक है, फिर जिस प्राइस पे वो चाहता था मैंने वही प्रोडक्ट बना दिया, मगर मैं वो कह रही हूँ कि ये जो प्रोडक्ट है ना, सपोज करो आज हम अंबाला में है, मैं कह रही हूँ ये प्रोडक्ट आपको अंबाला में नहीं मिलेगा, ये मुंबई में मिलेगा, क्या उस पर्सन को जरूरत कहाँ पे है, अंबाला में है उसको उस प्रोडक्ट की जरूरत, वो मुंबई नहीं जाएगा उस प्रोडक्ट को लेने के लिए, वो कहाँ, हमें कहाँ प्रोवाइड करनी पड़ेगी, अंबाला में प्रोवाइड करनी पड़ेगी। सो हियर वी यूज द वर्ड असेस फॉर द प्लेस। तो हमें यहाँ इसी वजह से क्या करना पड़ता है, प्लेस के बेस पे वी चूज द डिस्ट्रीब्यूशन लेवल और द लेवल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन सो दैट कंज्यूमर्स कैन गेट इजली द प्रोडक्ट दे वांट। सो नेक्स्ट वन इज प्रमोशन। हियर प्रमोशन इक्वल्स टू द इन्फॉर्मेशन। सो हाउ वी आर कम्युनिकेटिंग अबाउट द प्रोडक्ट to the consumers so that we can provide the information to them. For example, कि suppose करो मैंने एक product भी बना लिया, उसका price भी आपके according रखा, आपके जगह पे available करवा रही हूँ, मगर मैं उनसे communicate ही नहीं कर रही कि ऐसा product आपके शहर में आ चुका है। So here we use the right communication mode through which we easily communicate or through which we easily provide the information about the product, price, place, all of the things to the consumer. तो यहाँ यही decide किया जाता है कि आपका जो product है उसका nature कैसा है,
आपको कौन सा प्रमोशन मोड यूज करना है जिसके थ्रू आप अपने कंज्यूमर्स को इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर सके। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम बात करें कि हमने एक ऐसा प्रोडक्ट बनाया है जो है एकदम टीनेज गर्ल्स के लिए, ठीक है। अब आप बताइए कि सही मोड क्या होगा प्रमोशन का, क्योंकि हम बात कर रहे हैं मार्केटिंग मिक्स की। तो लोग कहेंगे कि टीवी पे एड दे दो, ओके, न्यूज़पेपर में दे दो, मैगजीन्स में दे दो। हमारे पास बहुत से मोड्स हैं जहां पे हम क्या कर सकते हैं, इन्फॉर्मेशन दे सकते हैं प्रोडक्ट के बारे में। मगर आप बताइए सही मोड क्या है। क्या इस टाइम की जो टीनेज गर्ल्स होती हैं, क्या वो आजकल के टाइम पे टीवी इतना ज्यादा देखती हैं? नो। क्या वो न्यूज़पेपर पढ़ती हैं? नो। क्या वो मैगजीन्स पढ़ती हैं? नो। द आंसर इज सोशल साइट। सो टीनेज गर्ल्स आर यूजिंग देयर स्मार्टफोन्स, दे आर यूजिंग द इंटरनेट, दे ऑल वी ऑल आर बिजी ऑन देयर ऑन आर सोशल साइट्स। सो इफ वी आर चूजिंग द करेक्ट मोड ऑफ कम्युनिकेशन, करेक्ट मोड ऑफ चैनल थ्रू विच वी प्रमोट आर प्रोडक्ट, दैट शुड बी द क्राइटेरिया, एंड द क्राइटेरिया शुड बी डिपेंड अपॉन द नेचर ऑफ प्रोडक्ट, शुड बी डिपेंड अपॉन द नेचर ऑफ द कंज्यूमर। सो ऑन दीज बेसिस, ऑन द बेसिस ऑफ प्रोडक्ट प्राइस प्लेस प्रमोशन, इफ एनी मार्केटर यूज दीज components very wisely, so he can survive in the market and also achieve profits through customer satisfaction. तो आपको ये ऐसे ही क्वेश्चन पूछेंगे कि पहले आपको यही पूछेंगे क्वेश्चन जो हमने ओरिजिन से रिलेटेड पूछे, फिर इनके लिए ये न्यू टर्म है कि आपको पूछेंगे प्रोडक्ट्स इक्वल्स टू, देखो आपको आपने सबने पढ़ा होगा 4 P's इक्वल्स टू 4 C's, फिर भी मैं बता देती हूँ। फर्स्ट वन इज प्रोडक्ट। प्रोडक्ट हमने क्या कहा, क्या है, सॉल्यूशन है, क्या मिलेगा कस्टमर को, सेटिस्फेक्शन। सो द वर्ड सी इज रिलेटेड टू द कस्टमर सेटिस्फेक्शन। द अनदर वर्ड इज द प्राइस। प्राइस इक्वल्स टू वैल्यू, एंड सी का तो हमने वर्ड देखना है तो क्या होगा, कॉस्ट। सो प्राइस इक्वल्स टू वैल्यू इक्वल्स टू कॉस्ट। नेक्स्ट वन इज प्लेस। प्लेस मीन्स place means assess. So the place equals to assess. Assess means कि जहां से वो आसानी से product purchase कर ले। So place equals to assess equals to convenience. So C stands for convenience in relation to the place. The next one is promotion. Promotion equals to the information. And we are communicating. So the C is in relation to the promotion stands for the communication. So here is the new words for in relation to these 4 P's. So the आपको ऐसे ही आंसर पूछ सकते हैं, आपको बोल सकते हैं न्यू टर्म बताओ, अगर प्रोडक्ट है तो इक्वल्स टू सॉल्यूशन है या नहीं, या इनमें से आपको ऑप्शन दिए जा सकते हैं कि सही ऑप्शन चूज करो। So, ये था क्वेश्चन, अब चलते हैं नेक्स्ट की तरफ। द नेक्स्ट वन इज प्रोडक्ट। हियर द फर्स्ट पी इज रिलेटेड टू द प्रोडक्ट। एज वी लर्न इन द अर्लियर वीडियो दैट प्रोडक्ट इज द बंडल ऑफ यूटिलिटीज, दैट एनीथिंग दैट इज ऑफर्ड टू द कंज्यूमर टू सेटिस्फाई हिज नीड एंड वॉन्ट वी कॉल द प्रोडक्ट। हम कोई भी चीज जो कंज्यूमर को प्रोवाइड कर रहे हैं, जो उनकी नीड के लिए प्रोवाइड कर रहे हैं, जो उनकी वांट के लिए प्रोवाइड कर रहे हैं, जो उनको सेटिस्फाई करेगी, जो उनकी जरूरतों को सेटिस्फाई करेगी, उसको हम क्या कहते हैं, प्रोडक्ट कहते हैं। अब बात करते हैं कंपनी अपना प्रोडक्ट मिक्स कैसे चूज करती है। सो हियर इज द प्रोडक्ट मिक्स। फर्स्ट वन इज द प्रोडक्ट लाइन। तो कॉमन क्वेश्चन दिस क्वेश्चन इज गोइंग टू बी आस्क इन द मोस्ट ऑफ द कॉम्पिटेटिव एग्जाम। लाइक दे आस्क यू, दे गिव यू द लॉट ऑफ ऑप्शन एंड दे आस्क यू वॉट इज प्रोडक्ट लाइन। तो प्रोडक्ट लाइन क्या होती है, एक कंपनी जब आपस में रिलेट करते हुए प्रोडक्ट को बनाती है तो उसको बोलते हैं प्रोडक्ट लाइन।
ऐसे हम एग्जाम्पल देख रहे हैं कि लैक्मे जो है अपने कॉस्मेटिक्स की अगर हम बात कर रहे हैं तो ये क्या कर रही है, इनके आपस में क्लोज रिलेटेड प्रोडक्ट्स है। क्लोज का मतलब क्या है, जो आपस में एक दूसरे से रिलेट करते हैं, जिनका काम ऑलमोस्ट क्या है, एक ही टाइप से रिलेशन है। फॉर एग्जाम्पल हम अपने स्किन पे क्या यूज करते हैं, मॉइस्चराइजर यूज करते हैं। हम अपनी क्रीम पे क्या, स्किन पे, फेस पे क्या यूज करते हैं, फाउंडेशन। आईज के लिए क्या यूज करते हैं, मस्कारा। लिप पे क्या करते हैं, लिपस्टिक। तो ये हमारी फेस की ब्यूटी को बढ़ाने के लिए सारे काम करते हैं, तो ये आपस में क्लोज रिलेटेड है। सो हियर इज द प्रोडक्ट लाइन। अ प्रोडक्ट लाइन इज अ ग्रुप ऑफ रिलेटेड प्रोडक्ट। यस, हियर इज द आंसर। सो ग्रुप ऑफ रिलेटेड क्या है, ये ग्रुप है। ग्रुप किनका है, ग्रुप ऑफ रिलेटेड प्रोडक्ट। ऑल मार्केटेड अंडर अ सिंगल ब्रांड, क्या करें, सिंगल ब्रांड के अंदर बेचा जा रहा है इनको। यहाँ भी लैक्मे सारे लैक्मे की ही है, एंड सिंगल ब्रांड नेम दैट इज सोल्ड बाय द सेम कंपनी। तो प्रोडक्ट लाइन क्या हुई, सेम टाइप के क्लोज रिलेटेड प्रोडक्ट को ही क्या कहा जाता है, प्रोडक्ट लाइन कहा जाता है। एक और एग्जांपल ले लेते हैं, फिर आपको और अच्छी तरीके से समझ आ जाएगा। नटराज है, नटराज क्या करती है, पेंसिल्स भी बनाती है, शॉर्पनर्स भी बना रही है, इरेजर्स भी बना रही है, क्रियॉन्स कलर्स भी है उनके। तो आपस में ये जितने भी प्रोडक्ट्स हैं वो किससे रिलेट करते हैं, स्टेशनरी आइटम्स के साथ। पेंसिल, कलर्स, इरेजर, शॉर्पनर्स, ये सारे क्या है, स्टेशनरी आइटम। सो दे आर क्लोजली रिलेटेड प्रोडक्ट, सो दे आर दे कॉल्ड द प्रोडक्ट लाइन। सो हियर इज द नेक्स्ट वन इज प्रोडक्ट मिक्स। द नेक्स्ट वन इज प्रोडक्ट विड। प्रोडक्ट वेथ मीन्स दे रेफर्स टू द नंबर ऑफ सेपरेट प्रोडक्ट लाइन्स ऑफर्ड बाय अ कंपनी। तो प्रोडक्ट वेथ क्या होती है कि हम जब काउंट करते हैं कि कंपनी ऐसे कितनी प्रोडक्ट लाइन्स बना रही है, ठीक है, उस वो कितने प्रोडक्ट लाइन्स बना रही है, उसको हम क्या कहते हैं, वेथ। आगे एग्जाम्पल आएगा आपको क्लियर हो जाएगा, मगर क्या है, इट रेफर्स टू द नंबर ऑफ क्या है, सेपरेट प्रोडक्ट लाइन, कितनी अलग अलग प्रोडक्ट लाइंस वो ऑफर कर रही है, दैट इज प्रोडक्ट विड्थ। नेक्स्ट वन इज द प्रोडक्ट लेंथ। प्रोडक्ट लेंथ रेफर्स टू द टोटल नंबर ऑफ प्रोडक्ट सोल्ड विद इन अ प्रोडक्ट लाइन। तो लेंथ क्या हुई कि प्रोडक्ट लाइन के अंदर हम टोटल कितने प्रोडक्ट्स बेच रहे हैं, तो हम उनको काउंट करेंगे नंबर्स को, तब हम डिसाइड करेंगे कि उसकी लेंथ क्या है। So the total number of products offered by a company within the product line is called product length. The next one is product depth. Product depth refers to the total number of products a company offer within certain product line. It means ki ek hi product line ke andar jo company hai wo aapko kitni variation provide kar rahi hai, कितनी वैरायटी प्रोवाइड कर रही है, उसे कहते हैं प्रोडक्ट डेप्थ। एग्जांपल अब देखते हैं, पहले मैं आपको एग्जांपल बता देती हूँ प्रोडक्ट डेप्थ का, सो दैट वी कैन इजी। लाइक डेटॉल के सोप होते हैं, डेटॉल के सोप जो है, सारे के सारे सोप आपने देखा होगा, एक सोप क्या आता है, ब्लू कलर में आता है, एक सोप किस में आता है, व्हाइट कलर में आता है, एक सोप क्या आता है, ऑरेंज कलर में आ रहा है। तो काम उसका क्या है, सोप ही है, ठीक है, उनका डिजाइन, उनका स्ट्रक्चर सब सेम है, मगर वो वैरायटी प्रोवाइड कर रहे हैं। वैरायटी किस में प्रोवाइड कर रहे हैं, कलर्स में, कि उसी सोप के अंदर डिफरेंट कलर्स आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, उसी को क्या बोलते हैं, प्रोडक्ट डेप्थ कहते हैं। जैसे आपने देखा होगा ट्रेसेमे के शैम्पू है, या चलो सनसिल्क के शैम्पू है, सनसिल्क के शैम्पू आपको ब्लैक कलर में भी मिलेंगे, पिंक कलर में भी मिलेंगे, येलो कलर में भी मिलेंगे, व्हाइट कलर में भी मिलेंगे। सो दे आर प्रोवाइडिंग यू द वैरायटी। इफ यू आर टॉकिंग अबाउट द वैरायटी, देन द वर्ड कम्स द प्रोडक्ट डेप्थ। नेक्स्ट वन इज कंसिस्टेंसी। कंसिस्टेंसी मीन्स प्रोडक्ट मिक्स कंसिस्टेंसी रेफर्स टू द हाउ क्लोजली प्रोडक्ट्स आर लिंक टू ईच अदर एंड लेस वेरिएशन अमंग द प्रोडक्ट इज इन द इज कंसिस्टेंट। सो कंसिस्टेंसी रेफर करती है कि जो आपके प्रोडक्ट्स हैं आपस में, वो आपस में कितने एक दूसरे के साथ लिंक है, ठीक है। अगर तो वो बहुत क्लोज रिलेटेड है, ठीक है,
तो फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करती हूँ कि एक कंपनी है, वो साथ में साथ टूथपेस्ट भी प्रोवाइड कर रही है और साथ ही अपनी कंपनी का ब्रश भी प्रोवाइड कर रही है, तो वो क्या है, आपस में बहुत ज्यादा क्लोज है। तो ऐसे प्रोडक्ट्स के लिए हम क्या वर्ड यूज करते हैं, कंसिस्टेंसी। तो ये कंसिस्टेंसी चेक करने के लिए हम क्या करते हैं कि उनका गैप कितना है। अगर वो बहुत क्लोजली रिलेटेड है तो हम कहते हैं कंसिस्टेंट है, अगर उनमें गैप है तो क्या कहते हैं, वो लेस कंसिस्टेंट है। अब एग्जाम्पल के थ्रू आपको बताती हूँ मैं ये सब। सो हियर इज दी, यहाँ हमने एग्जाम्पल लिया है हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड का। तो हमने सबसे पहले बात की थी प्रोडक्ट लाइन की, तो प्रोडक्ट लाइन क्या हुआ, पहले जो कंपनी है वो पर्सनल केयर प्रोडक्ट्स भी प्रोवाइड कर रही है। फॉर एग्जाम्पल वो लाइफ बॉय का सोप भी, हमाम, पियर्स, ब्रीज, आयुष, दीज काइंड ऑफ सोप्स दे आर गोइंग टू बी ऑफर्ड। अब ये क्या है, आपस में सारे के सारे क्लोज रिलेटेड प्रोडक्ट्स हैं, तो इन्हीं को क्या बोलेंगे हम, ये क्या है, एक प्रॉपर सिंगल प्रोडक्ट लाइन है। फिर क्या है, फैब्रिक केयर भी प्रोवाइड करती है, सर्फ, एक्सेल, एम्ब्रेन, स्किन केयर भी प्रोवाइड करती है, पॉन्ड्स, फेयर एंड लवली, लैक्मे, वैसलीन, ओरल केयर भी प्रोवाइड करती है, पेप्सोडेंट, क्लोजअप, टी भी प्रोवाइड करती है एंड कॉफी भी प्रोवाइड करती है। अब ये तो क्या हुई, अगर हम इंडिविजुअली इसकी बात करें तो ये प्रोडक्ट क्या है, लाइन। हमने कहा था नेक्स्ट वन क्या था, प्रोडक्ट विड्थ। तो प्रोडक्ट विड्थ क्या होती है कि ऐसी कितने प्रोडक्ट लाइन वो क्या कर रही है, ऑफर कर रही है। तो आंसर क्या होगा, हम काउंट करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6। तो ये क्या है, इनके 6 टाइप की प्रोडक्ट लाइन है। तो ये जब नंबर ऑफ प्रोडक्ट लाइन्स की बात करते हैं तो हम किसकी बात करते हैं, प्रोडक्ट विड्थ की बात करते हैं, ठीक है। सो हियर इज द एग्जाम्पल। सो नाउ वी आर गोइंग टू मूव ऑन आवर नेक्स्ट टॉपिक रिलेटेड टू द प्रोडक्ट। द नेक्स्ट वर्ड इज द प्रोडक्ट डिजाइन। सो जब हम डिसीजन लेते हैं प्रोडक्ट के बारे में तो हम अपना डिसीजन क्या लेते हैं कि हमने उस प्रोडक्ट का डिजाइन कैसे रखना है, सो दैट द कंज्यूमर कैन इजिली अट्रैक्ट टूवर्ड्स द प्रोडक्ट एंड ही बाय दैट प्रोडक्ट ऑन द बेसिस ऑफ हिज अपीयरेंस, ऑन द बेसिस ऑफ हिज डिजाइन, बिकॉज द कस्टमर्स आर गोइंग टू पिक दैट प्रोडक्ट दैट गोइंग दैट मोस्टली अपील हिम, सो ही इज गोइंग टू परचेज दैट। अगर हम मार्केट में जा रहे हैं, जैसे आपने देखा होगा कि छोटे बच्चे होते हैं, उनके क्रियॉन्स कलर या स्केच कलर्स अगर हमने आपने देखा होगा सूटकेस के फॉर्म में आता है, तो वो क्या है, बहुत अच्छा डिजाइन है, वो इजिली उसको पिक कर लेते हैं क्योंकि उनको उसका डिजाइन अच्छा लगा। तो इस वजह से डिजाइन का जो डिसीजन होता है ये प्रोडक्ट मिक्स के अंदर आता है। देखते हैं कैसे, एग्जाम्पल लेते हैं। देखो एग्जाम्पल सबसे ज्यादा आप मोस्ट पॉपुलर एग्जाम्पल इज द किंडर जॉय। इसका जो डिजाइन है आपने देखा होगा इतनी महंगी इसकी कॉस्ट, सॉरी इसका प्राइस है, और क्या करते हैं बच्चे, बिकॉज कि उनको इसका डिजाइन पसंद है, ये उनको अपील करती है, इसके कलर वेरिएशन उनको पसंद है, तो किंडर जॉय को क्या करते हैं, परचेज करते हैं। इवन सम टाइम क्या करते हैं, वो जिद कर लेते हैं कि हमें ये ही किंडर जॉय चाहिए, चाहे वो खाए ना, उसके अंदर के जो प्रोडक्ट्स हैं, उसको जो छोटे छोटे टॉयज आते हैं वो उसको अपील करते हैं। तो इस वजह से जो डिजाइन है वो भी बहुत इम्पोर्टेंट क्राइटेरिया होता है प्रोडक्ट के अंदर। तो सो प्रोडक्ट जब हम इसकी बात करते हैं, प्रोडक्ट डिजाइन की बात करते हैं, तो हम किसकी बात करते हैं, इट इनहेंस यूटिलिटी। अगेन आपने इसका डिजाइन देखा, ये इसकी क्या कर रहा है, यूजफुलनेस को बढ़ा रहा है, ठीक है। नेक्स्ट वन इज अट्रैक्टिवनेस। डिजाइन कैसा होना चाहिए, अट्रैक्टिव होना चाहिए। नेक्स्ट वन इज ईज ऑफ ऑपरेशन, कि आप ऐसा डिजाइन रखो ताकि आप उसको इजिली ऑपरेट कर सको। सेफ्टी एंड अपील, कि डिजाइन ऐसा होना चाहिए कि आपको सेफ्टी भी और आपके लिए आपको वो अपील भी करता हो। तो इस इन्हीं क्राइटेरिया के बेस पे हम क्या डिसाइड करते हैं, अपना प्रोडक्ट डिजाइन डिसाइड करते हैं। सो बिकॉज इट हेल्प्स इन द इंक्रीज इन द सेल्स वॉल्यूम, जैसे सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है। नेक्स्ट इट प्रोवाइड एडवर्टीजमेंट, छोटे बच्चे कम एडवर्टीजमेंट वैसे तो बहुत देखते हैं, बट नॉर्मली क्या करते हैं कि ये ही चीज हमें एडवर्टाइजिंग करने में हेल्प करती है। नेक्स्ट वन इज सेलिंग फीचर्स परमिट हायर प्राइस, अगर आपके ऐसे फीचर्स हैं तो आप क्या कर सकते हो, अपने डिजाइन के बेस पे आप महंगे से महंगे दाम भी चार्ज कर सकते हो।
तो ये था प्रोडक्ट डिजाइन के बारे में. बात करते हैं नेक्स्ट कंपोनेंट रिलेटेड टू द प्रोडक्ट मिक्स, दैट इज प्रोडक्ट पैकेज. सो आप जो पैकेजिंग होती है इट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज जो पैकेजिंग होती है इट इज ऑल्सो मोड ऑफ कम्युनिकेशन. जो कस्टमर होता है वो उसके पैकेजिंग के बेस पे क्या करता है कि काफी टाइम मार्केटर है वो अपनी पैकेजिंग के बेस पे अपने अपने कंज्यूमर के साथ कम्युनिकेट करता है. सो हियर बिकॉज इट प्रोटेक्ट द प्रोडक्ट, इज पैकेजिंग कैसी होनी चाहिए कि इसके प्रोडक्ट को प्रोटेक्ट तो करे ही करे, साथ ही साथ उसकी हैंडलिंग कैसी हो, इजी हो. ऑल्सो उसकी कैसी होनी चाहिए, इंक्रीज द इकोनॉमी एंड कम्युनिकेशन, कि आपकी पैकेजिंग ऐसी होनी चाहिए कि सारी इंफॉर्मेशन आपके कंज्यूमर को मिल जाए. ऑल्सो इट ऑफर द प्रिजर्व्स फ्रेशनेस एंड फ्लेवर. तो इस हिसाब से आपकी पैकेजिंग डिसाइड होती है. तो आपको क्वेश्चन आ सकता है, फॉर एग्जाम्पल पिछली स्लाइड में किया कि ऐसे कौन सा फीचर है जो यूटिलिटी इंक्रीज करता अंडर द प्रोडक्ट में. द ऑप्शन जो आप चूज करेंगे वो क्या होगा, प्रोडक्ट डिजाइन. अगर हम बात करेंगे प्रोटेक्शन की, कि प्रोटेक्शन की बात प्रोडक्ट के अंदर कौन से कंपोनेंट के अंदर होती है, तो आप ऑप्शन चूज करेंगे पैकेजिंग की. तो नेक्स्ट वन इज प्रोडक्ट क्वालिटी. सो क्वालिटी स्टैंडर्ड्स आर बेस्ड कि प्रोडक्ट की क्वालिटी बहुत ज्यादा अच्छी होनी चाहिए, तो ही कंज्यूमर्स लॉन्ग रन में उसको परचेज करेंगे, अदरवाइज आपको उसके बेनिफिट सिर्फ शॉर्ट टर्म में मिलेंगे. सो द क्वालिटी स्टैंडर्ड्स आर बेस्ड ऑन द कलर टेक्सचर. आपने देखा होगा कि अगर कलर है उसका जो कलर टेक्सचर है, ठीक है, क्वालिटी का कैसा पता चलता है कि कितना टाइम हो गया कि इसका कलर अभी भी क्या हुआ, चेंज नहीं हुआ, वो कंसिस्टेंट है, तो हम मान के चलते हैं कि वो क्या है, अच्छी क्वालिटी का है. नेक्स्ट वन इज स्टैंडर्ड बेस्ड ऑन द फ्लेवर इट इफ इट इज यू नो एडिबल प्रोडक्ट. नेक्स्ट वन इज द वेट, फिनिशिंग, अपियरेंस, साइज, शेप एंड मॉइस्चर. इन सबके बेस के भी ऊपर क्या होते हैं, क्वालिटी स्टैंडर्ड्स डिसाइड होते हैं जो प्रोडक्ट की क्वालिटी बताते हैं. नेक्स्ट वन इज प्रोडक्ट लेबलिंग. यस, लेबल बहुत ही ज्यादा जरूरी होता है. जैसे कि हमने कहा इट इज ऑल्सो मोड ऑफ कम्युनिकेशन. तो आपने देखा कि काफी टाइम मे बी हम एडवर्टीजमेंट में नहीं, जब हम किसी चीज को परचेज करते हैं तो हम सारे डिस्क्रिप्शन देखते हैं, ठीक है, कि उसके अंदर कैलोरीज कितनी है, शुगर कितनी है, क्या वो प्रोडक्ट वेजिटेरियन है, कोई मीट प्रोडक्ट्स तो नहीं है. तो इस वजह से प्रोडक्ट की लेबलिंग भी बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट होती है. तो यहाँ प्रोडक्ट लेबलिंग के अंदर क्या आएगा कि प्रोडक्ट लेबलिंग फर्स्ट वन क्या होती है, डिस्क्रिप्टिव होती है. डिस्क्रिप्टिव क्यों, क्योंकि उन्होंने पूरी की पूरी डिस्क्रिप्शन दी होती है. नेक्स्ट वन इज इन्फॉर्मेटिव. इन्फॉर्मेटिव क्यों, कि हमें इन्फॉर्मेशन मिलती है. जैसे आपने देखा कि हम इसके बारे में जान सकते हैं कि ये इस एनर्जी की अगर बात करें तो हमें 530 कैलोरी हमें क्या मिलती है, एनर्जी मिलती है. फैट कितना है इसमें, 30.5 है, ठीक है. प्रोटीन कितना मिल रहा है, 7.5 की बात हो रही है. इसकी एक्सपायरी डेट कब है, इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट क्या है, ठीक है, ये किन लोगों के लिए सूटेबल है, किन लोगों के लिए सूटेबल नहीं है, इस प्रोडक्ट को हैंडल कैसे करना है, इस प्रोडक्ट को स्टोर कैसे करना है, तो ये बहुत सारी इन्फॉर्मेशन होती है. इसलिए हमें क्या कहते हैं, ये हमें इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करती है. सो इट इज इन्फॉर्मेटिव. नेक्स्ट वन इज ग्रेड डेजिग्नेटिंग. सो यहाँ जो होता है इनका ग्रेड भी मिलता है, सो दैट दे कैन जो सो द कंज्यूमर कैन इजिली डिसाइड कि ये अगर इसके ग्रेड हाई है तो इट मीन्स कि ये अच्छा प्रोडक्ट है. नेक्स्ट वन इज प्रोडक्ट आइडेंटिफाई. प्रोडक्ट को आइडेंटिफाई करने में बहुत हेल्प करता है, जैसे कि इस प्रोडक्ट के अंदर इंग्रेडिएंट कौन कौन से यूज किए हैं, क्वांटिटी क्या है इसकी, क्वालिटी क्या है, और जो दूसरे करेक्टरिस्टिक्स है लाइक दीज इंफॉर्मेशन कि ये प्रोडक्ट बना कहाँ पे है, ये सारी इंफॉर्मेशन हमें यहाँ मिलती है. नेक्स्ट वन इज प्रोडक्ट ब्रांडिंग. ये भी प्रोडक्ट मिक्स के अंदर ही आता है. प्रोडक्ट ब्रांडिंग क्यों इतना इम्पोर्टेंट है, क्यों, क्योंकि मार्केट में बहुत ज्यादा कॉम्पिटिटर्स हैं, तो हम कैसे बताएं कि हमारा प्रोडक्ट दूसरे प्रोडक्ट से अलग है. सो दैट तो इस वजह से कंपनी क्या करती है, कोई यूनिक नाम रखती है, कोई यूनिक सिंबल रखती है, कुछ ऐसी चीज करती है ताकि कंज्यूमर इजिली आइडेंटिफाई कर सके कि यस ये जो प्रोडक्ट है ये इस पर्टिकुलर कंपनी का है. इस वजह से ब्रांडिंग की जाती है. सो अ ब्रांड इज अ सिंबल, क्या हो सकता है, ये
सिंबल हो सकता है, जैसे कि आपने एलजी का देखा. इट इज अ मार्क, मार्क हो सकता है, नेम हो सकता है, या अ कम्युनिकेशन विच ब्रिंग्स अबाउट द आइडेंटिटी. क्या बता रही है? पहचान बता रही है कि ये जो प्रोडक्ट है ये कौन सी कंपनी के हैं. सो अ प्रोडक्ट, अ ब्रांड इज अ प्रोडक्ट इमेज. यस, अगर किसी कंपनी का जो ब्रांड है वो बहुत पॉपुलर है तो हम उसकी इमेज का वहां से अंदाजा लगा सकते हैं. ब्रांड से क्वालिटी डिसाइड होती है, वैल्यू डिसाइड है होती है, एंड ऑल्सो पर्सनैलिटी. तो ये भी इंपॉर्टेंट कॉम्पोनेंट है. नेक्स्ट प्रोडक्ट मिक्स आइटम इज रिलेटेड टू द आफ्टर सेल्स सर्विसेज. जब हम प्रोडक्ट के बारे में सारी चीजें डिसाइड कर रहे हैं तो हमें ये भी डिसाइड करना है कि हम आफ्टर सेल सर्विसेज क्या क्या देंगे. क्यों? काफी टाइम जो मार्केटर्स होते हैं वो ये डिसाइड कर लेते हैं कि हाँ हमने प्रोडक्ट बना दिया, मगर प्रोडक्ट तब तक सक्सेसफुल नहीं होगा अगर आप अपने कंज्यूमर्स को उसके बाद आफ्टर सेल सर्विसेज नहीं देते. तो यहाँ आपको आफ्टर सेल सर्विसेज ध्यान में रखनी पड़ेंगी. वो आफ्टर सेल सर्विसेज कैसी हैं? इंस्टॉलेशन, जब वो कोई चीज परचेज कर रहे हैं तो उसको इंस्टॉल करने की जिम्मेदारी उनकी है. गारंटी, वारंटी, सर्विस, रिपेयरिंग, दीज ऑल आर दी एग्जांपल ऑफ द आफ्टर सेल्स सर्विसेज. सो हियर वी इन दिस वीडियो वी टॉक्ड अबाउट द डिफरेंट कंपोनेंट्स ऑफ प्रोडक्ट इन द प्रोडक्ट मिक्स. थैंक यू वेरी मच स्टूडेंट्स. इफ यू आर इफ यू लाइक माय वीडियो प्लीज hit the like button, also share your valuable comments on this video and also share with the other students so that they can also gain their knowledge. So agar aapko aise hi videos aur chahiye to please mera channel subscribe kijiye taki aapko aise aur videos aapko time to time milti rahe. Thank you very much.